حاليا في سينما ستار وراح اشوف فيلم رادها. ما درت عيد مبارك. كل عام وانتم بخير بمناسبة عيد الفطر السعيد. راح اتكلم عن فيلم رادها بالعربي وسكي باد مي هندي مي باد كرونغا ابنزار كي جيغا ميري ريبوكا. هلا وغلا معكم محمد سفريامي، وانا قبل شوية شفت في هذه السينما ستار فيلم رادها. قبل كل شيء لازم تعرفون ان هذا الفيلم هو فيلم مسالة. فيلم مسالة، اللي يسألني شو يعني مسالة، مسالة معناته الأفلام الهندية اللي تتغنى بفترة السبعينات والثمانينات، اللي فيها أكشن كثير وفيها أغاني كثيرة وفيها لقطات غير منطقية. هذه هي يسموها الأفلام المسالة اللي يستمتع فيها الجمهور أو المشاهد العادي. هذا الفيلم يحتوي على هذه الأمور كلها طبعا. وسلمان خان معروف من بعد كذا فيلم نعرض له، خاصة بعد فيلم بجرنجي بهايجان، أكثر أفلامه تكون بهذه النمط وبهذه الطريقة. هذا الفيلم بدايته حلوة جيدة، الكوميديا موجودة، الأكشن مثل مالخان وطريقته يوم يدخل كأول مشهد الجمهور أكيد راح يصفق وراح يصفر، هالأمور كلها موجودة في البداية. وكذلك في بعض المشاهد اللي جاك شروف جيدة جدا، ورنديب هودا كمجرم يعني تحس انه ند لسلمان خان في هذا الفيلم، وهذا الشيء ايضا كان جيد في بداية الافتتاحية وبداية تأسيس الفيلم كمشاهد. لكن من بعد الشوط الاول يعني بعد منتصف الفيلم تحول هذا الفيلم بالنسبة لي الى رسوم متحركة صراحة. شو السبب؟ طبعا قصة الفيلم هي فكرة الفيلم اول شيء مأخوذة من فيلم كوري اوتلوز بشكل كبير، لكن فيها بعض الشغلات اللي عملها المخرج بروديوا اللي تشعر ان هذا هو اخراج بروديوا، سواء كان في الاغاني والرقص او كان في بعض المشاهد الكوميديه اللا منطقيه ايضا موجوده في هذا الفيلم. المشكله هي في الجزئيه الثانيه في هذا الفيلم، في اي اهتمام في السيناريو، تحس انه مكتوب بشكل سريع وتحس ان الاحداث قاعده تي وراء بعض بشكل سريع جدا. اي نعم السرعه جيده والاكشن يكون سريع جيد على اساس انه يختصر الفيلم، لكن تحس ان الاستعجال هذا استعجال مبعثر وفي عبثيه كبيره جدا، خربطه وملاحقه سلمان خان لرنديب هودا دائما في كل مكان، يعني ما يحصله، يعني تحس انه شويه ما فيها منطق. غير ذلك انه كالعاده هذه النوع من الافلام يعني على اساس انه لازم المشاهد يرتاح يكون في اكشن بعدين تكون في اغنيه، يكون بعدين في اكشن بعدين يكون في اغنيه، بعدين تي لقطه دراميه بعدين تي اغنيه، بعدين تي اكشن بعدين تي اغنيه. لا يا اخي هذه ملينا من هالحركات. وللاسف انا اقولها صراحه، سلمان خان في لقطات دراميه في هذا الفيلم كان ضعيف، ما كان اداء جيد، لكن في لقطات الاكشن ولقطات الكوميديا نوعا ما كان جيد، في الرقص كان ايضا بطيء، و السي جي اي اللي هي السبيشال افكتس استخدموها بشكل مبالغ جدا وايد، خاصه اللقطه الاخيره مال الهليكوبتر تعيسه لابعد الحدود. وما اعرف سلمان خان مركب وجهه على واحد دوبلير يطلع لك في كل مشهد في الضرابه وفي الاكشن، يبين واضح انه مش حركات سلمان خان وحركات شخص ثاني وعاملين عليه سي جي اي مركبين وجهه عليه، هذا الشيء يعني مش محتاجينه. واللقطة الأخيرة اللي هي قبل لقطة الهليكوبتر في لقطة الكلايمكس لنهاية الفيلم، هذه هي اللي قلت عليها الرسوم المتحركة اللي أقدر أقول عليها اللا منطقية. حتى الرسوم المتحركة نشوف في يمكن تكون فيها منطق، لا هذه ما في لا منطق ولا في فيزياء ولا كيمياء ولا أي نوع من أنواع الرياضة والجبر، كلها ممحية، يعني ما تحس إن في شيء مرتب. نهاية الفيلم كان جدا سيئة أداء، قلت لكم سلمان خان لا بأس، لكن في الموضوع الدراما أحس أنه مش مرتاح، هو بنفسه أنا حاس أنه مش مرتاح. ديشا باتاني وجودها مثل عدمه، جاك شروف كان جيد في بعض المراحل، في بعض الأشياء الكوميدية كان جيدة، رنديب هودا بالرغم أنه هو عنده أداء، بالرغم أنه هو ند قوي لسلمان خان، لكن ما حسيت أنه عطوه الشيء اللي نحن نريد نشوفه في رنديب هودا، يعطونا مساحات أكثر ما حصلنا. والناس اللي يساعدون رنديب هودا اللي هم مجرمين اللي معاه تعبانين، ما يعرفون يأدون ولا يعرفون يمثلون. بروديوا إخراجه تحت المتوسط وقريب للسيء، وهذا الفيلم هو أنا أشوفه ما يوصل حتى متوسط، وأنا أعطيه هذا الفيلم 2/5. أبي ميت وردير بهلا يهامبر ديكها رادي.
राधे है, ये ईद की फिल्म है और आप जानते हो भाईजान सलमान खान की फिल्म ईद में ज़रूर आती है। मैं ये मुख्तसर अंदाज़े से बता सकता हूँ कि आपको अगर स्टोरी जानने चाहिए तो ट्रेलर देखना फिर से। और ये फिल्म है रीमेक एक कोरियन फिल्म आउटलॉस की। फिल्म का डायरेक्टर है प्रभु देवा। फिल्म के अंदर तो कॉमेडी ज़रूर रहेंगे क्योंकि प्रभु देवा इस फिल्म के डायरेक्टर हैं, तो कुछ कॉमेडी सीन्स हैं शुरुआत में अच्छे तरह से दिखाए गए। और शुरुआत का जो सीन है सलमान खान की जो एंट्री है वो भी अच्छे तरीके से दिखाई गई इस फिल्म के अंदर। यहाँ मज़ा आएगा लोगों को, यानी भरपूर उसका लुत्फ़ लेंगे, सीटी मारेंगे, जैसे कि गाना है इसमें सीटी मार, वो सब ऐसा करेंगे इस फिल्म के अंदर शुरुआत में। उसके बाद फिल्म धीरे धीरे एक मुख्तलिफ अंदाजे से बन जाती है। जो शुरुआत में कुछ अच्छा ध्यान था एक्शन का, थोड़ा थोड़ा अच्छा यानी अच्छा बनाने का एक सीन था, अच्छी तरह से बन गई थी और कॉमेडी भी अच्छी थी और जहाँ तक कुछ ऐसे ड्रामेटिक सीन भी थे ठीक ठाक थे, लेकिन इंटरवल के बाद ये फिल्म एक कार्टून बन जाती है मेरे नज़र में। कार्टून इसलिए क्योंकि इसमें यहाँ पर जितने भी जो एक्शन थे सब CGI के बदौलत बन गई है। सलमान खान का जितना दाव पेच का जो एक्शन है वो सब एक दूसरे कलाकार ने निभाई है। वहाँ पर कुछ उनकी जो फेस है उसके ऊपर डालकर वो बनाई गई है, क्योंकि सलमान खान की जो मूवमेंट है बहुत ही स्लो है, लेकिन उसका जो डुप्लीकेट का है उसका मूवमेंट जैसे कि जैकी चान या कोई कुंग फू कराटे वाले का मूवमेंट है, ये कुछ मेरे दिमाग में नहीं बसा ये बात, मुझे बहुत गलत दिखाई गया। और दूसरी बात ये भी है कि ये फिल्म मसाला फिल्म है, हम जानते हैं मसाला फिल्म शुरुआत से हम जानते हैं, और मसाला फिल्म हमें पसंद आती है और हम देख सकते हैं सिनेमा के अंदर क्योंकि सिनेमा घर के लिए ये फिल्में बनी हैं। लेकिन अब मसाला को कॉमेडी बना देंगे, मसाला को और ज़्यादा कार्टूनिश बना देंगे तो यहाँ पर क्या हमें बदहजमी हो जाएंगी। जितने भी एक्शन सीन्स हैं फिल्म के अंदर CGI के बदौलत बनी है और CGI बहुत ही कमज़ोर है और बहुत ही वीक है। और दूसरी ये बात भी है इसके अंदर कि हर सीन के बाद, जो एक्शन सीन के बाद एक गाना आ जाता है, या हर कोई ड्रामेटिक सीन के बाद एक गाना आ जाता है, गाना आ जाता है, ड्रामेटिक सीन आ जाता है, एक्शन आ जाता है, गाना आ जाता है, ड्रामेटिक सीन आता है, एक्शन आ जाता है, ऐसा चलते चलते फिल्म का क्लाइमेक्स आ जाता है। और फिल्म की क्लाइमेक्स बहुत ही वाहियात है और बहुत ही ख़राब है। और हेलीकॉप्टर का जो सीन है आपका सर दर्द हो जाएगा वो सीन देख के, क्योंकि इस सीन में कोई भी लॉजिक नहीं है, कोई भी फिजिक्स नहीं है, कोई भी मैथमेटिक्स भी नहीं है, पता नहीं है कैसा बन गया। मुझे लगता भी है कि सलमान खान को ये फिल्म पसंद भी नहीं आई, जल्दी जल्दी में फिल्म बेच के OTT में डाल दिया गया है। ये है मेरे ख्याल से सलमान खान का तवज्जो। दूसरी बात, इसमें एक्टिंग की अगर बात करूँगा तो सलमान खान की एक्टिंग ठीक ठाक है, जहाँ पर कुछ कॉमेडी सीन आते हैं या जहाँ पर कुछ ऐसा एक्शन वाला सीन आता है, लेकिन जब ड्रामेटिक सीन आते हैं उसमें बहुत ही कमज़ोर दिखाए गए हैं सलमान खान। सही में बोल रहा हूँ, बहुत ही कमज़ोर दिखाए गए हैं, क्योंकि डायलॉग डिलीवरी इस फिल्म के अंदर बहुत ही पुरानी डायलॉग डिलीवरी है, तो डायलॉग अगर नई नहीं रहे तो उसमें एक्टिंग भी बहुत ही अच्छी नहीं दिखेंगी। जैकी श्रॉफ का काम ठीक ठाक है, कुछ कॉमेडी सीन में अच्छे लगे हैं मुझे। दिशा पटानी तो यहाँ पर जैसे कि वो मौजूद ही नहीं है, सिर्फ डांस करो, गाना गाओ, कुछ लव सीन्स दिखाओ और अपना कुछ कमाल दिखा के चले जाओ, कुछ भी नहीं है। रणदीप हुड्डा जो इस फिल्म के अंदर विलन का रोल निभा रहे हैं वो बहुत ही बड़े टक्कर के विलन हैं सलमान खान के, लेकिन वो टक्कर मुझे दिखाई नहीं गया इस फिल्म के अंदर। और उनको जो जितना ज़्यादा डायलॉग देना चाहिए था और जितना ज़्यादा उनको सीन देना चाहिए था वो नहीं दिया गया, तो इसलिए कुछ कमज़ोर दिखाए गए मुझे इस फिल्म के अंदर। ज़्यादातर जो गुंडे के रोल में थे रणदीप हुड्डा के साथ, वो भी बहुत ही ख़राब उनका रोल था और अच्छा नहीं था। फिल्म जल्दी जल्दी में बन गई है। दूसरा हाफ जो है फिल्म का वो आपको समझ में आ जाएगा, अगर ये फिल्म आप देखेंगे समझ में आ जाएंगे कितनी जल्दी में बनाई गई है। उसकी स्क्रिप्ट राइटिंग बहुत ही कमज़ोर है दूसरे हाफ में, और मुझे समझ में नहीं आ रहा, अगर कॉपी आपने की है कोरियन फिल्म की तो 100% कॉपी कर लेना ताकि थोड़ा तो भी उसका आपको मुनाफा मिले, लेकिन फिल्म को मसाला करके उसके अंदर और ज़्यादा नमक और ज़्यादा मिर्ची और ज़्यादा पता नहीं क्या डाल के उसका टेस्ट ख़राब कर दिया। फिल्म की एंडिंग बहुत ही वाहियात है, बहुत ही ख़राब है। मैं फ़िल्म को 2 स्टार्स, जस्ट 2 स्टार दूँगा।